कैमरे में रिकॉर्डिंग कुछ ऐसे अतरंगी वीडियो जिसे देखकर आपकी चेहरे पर मुस्कुराहट ही आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। रेलवे प्लेटफॉर्म पर इस लड़की को क्या हो जाता है कि ये ऐसी हरकत करने लगती है। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोंडा। ये घर देखते ही देखते कैसे जमीन में ही समा जाता है। ये दोनों लड़के चलते हुए जा रहे थे और अचानक ये फंस गया सीएम। ये मजनू अपने लैला को उस पार ले जाने के लिए नाली पे लेट जाता है। जैसे ही पापा की परी मजनू के ऊपर चढ़ता है, मगरमच्छ पानी में ही कोथा जाता है। भाई हम तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार। ये बंदा झूला पे बैक स्टैंड मार रहे थे, तभी इसका नो। ये छोटा बच्चा साइकिल से स्टैंड मार रहा होता है, तभी इसका पैर। यही नहीं, अभी और सुनिए। यहाँ सभी लोग इस जानवर को पकड़ रहे थे, लेकिन बेचारे इस डॉग को क्या गलती थी। ये बंदा चाह रहा था आज इसका दर्शन करके ही मानूंगा, लेकिन जानवर ने तो कुछ अलग ही अंदाज में आशीर्वाद दे दिए। तुमसे ना हो पाएगा। ये बंदा इस बत्तख को कुछ समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बत्तख को आ जाता है नो। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। ये लड़का पांडा के साथ फोटो खिंचवाने का पोज दे रहा था, लेकिन पांडा को पसंद नहीं आता। मेरी गलती है। ये बंदर इस औरत के सिर से नकली बिग लेकर चला जाता है। भाई मारो मुझे, मारो। कुत्ते काफी वफादार जानवर होते हैं, उसे जो भी सिखाओ वो सभी करते हैं। लेकिन ये जानवर देखो, ये कैसे निकलेगा यहाँ से। यहाँ मालिक का पैर में चोट लग जाता है और डॉग कैसे अपने मालिक का मजे ले रहा है। नो। गजब बेइज्जती है। दोस्तों, इस डॉग को देखकर लग रहा होगा कि इसके दोनों पैर टूट गए हैं, लेकिन जो दिखता है वो कभी होता नहीं है। सारे मिलके हमको पागल बना। इस चूहे को भी देख लो, कैसे बिल्ली के सामने मरने की एक्टिंग कर रहा है। यहाँ स्टेज शो हो रहा होता है, लेकिन पता नहीं इस बंदे को क्या खुजली मची होती है जो ऐसी हरकत करता है। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, इस ये पापा के परी को देखकर ऐसा लगता है जैसे किसी चुड़ैल का साया आ गया हो इस पर। दोस्तों, आपने वो कहावत तो सुनी होगी, खोदा पहाड़ निकली चुहिया। इस बंदे को ही देख ऐसा लगता है कितने बड़े कैलकुलेशन कर रहे हैं, लेकिन आपकी गलतफहमी दूर हो जाएगी। नो। अरे कहना क्या चाहते हो? ये बच्चा मच्छर मारने वाले बैडमिंटन से कुछ और ही मार बैठता है। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ये बंदा लड़की को इम्प्रेस करने के चक्कर में ऐसे बताते हैं कि दिमाग ही शून्य हो जाता है। करवाली बेइज्जती। ये हैवी ड्राइवर इतने गाड़ी के बीच में से पूरी तरह सेफली बाहर कैसे निकल गया। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया, मतलब कुछ भी। इस छोटे बच्चे को पता ही नहीं था कि आज बच्चे का लक्की दिन था। साइकिल पहाड़ से नीचे गिर जाता है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। मोटरसाइकिल पर बैठे दो बंदे इस पर अचानक एक शेर हमला कर देता है। इसकी किस्मत तो अच्छी थी, बच गया भाई, नहीं तो ये बच्चा पेप्सी की बोतल से हवा निकाल रहा होता है, लेकिन बोतल ने तो ये लड़का चोरी करते हुए पकड़ा जाता है। लड़का बोलता आज मेरा बर्थडे है। आज हमारे ब्लॉग में चोर पकड़ा गया, ये बता रहा है कि आज मेरा बर्थडे है, तो आज हम इसका बर्थडे मना रहे हैं। नहीं, ये तो उसके उधार है, ये रोजी रोटी है इसकी। आप ये काटना कहीं पे ये बच्चा भूत भगाने की प्रैक्टिस कर रहा होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद
उठा ले रे बाबा, उठा ले। ये सभी पापा की परियां कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड हो जाती है और स्टाइल के चक्कर में अगर आप कहीं मेहमान बनकर किसी रिश्तेदार के यहाँ जाते हो तो ये देख लो घर में कितने बच्चे हैं। ओहो, महारानी साहिबा यहाँ झूले ले रही हैं। बेटा मेहमान आके जाते हैं तो थोड़ा सा माँ के साथ काम करा लिया करो। मामा जी मैंने नहीं करना है मेहमानों का काम, आपके बेटे को पैसे दे के गए हैं तो इसी से काम करना। क्या हो गया फातिमा, वो छोटा है उसे पैसे दे गए। मतलब खुदा का मम्मा क्या जमाना आ गया, 2 बच्चे हैं तो दोनों को पैसे दे, एक को पैसे दे के फारिग हो गए। फातिमा जो छोटा होता है ना उसे पैसे देते हैं, पहले आप छोटी थी तो लोग आपको पैसे दे के जाते थे। तो फिर वो मेरे पैसे कहाँ गए? फातिमा वो आपके पैसे इस्तेमाल कर लिए मैंने। मामा जी आप मुझे नवाज शरीफ लग रही है, शहबाज शरीफ लग रही है, मरियम नवाज लग रही है। जिस तरह उन्होंने कौम का पैसा लूटा, आपने मेरा पैसा लूट दिया। मैं क्यों लूटती तुम्हारा पैसा, कैसी बातें करती हो? मम्मा को कौन ना हेल करे, मम्मा कौन ना हेल करे, मम्मा तौबा तौबा। उफ़्फ़ल्ला कितनी सियासी हो तुम, मैं खुद ही बर्तन उठा लूंगी। भाई रहने दो, बहुत शुक्रिया तुम्हारा। झूले लो प्लीज झूले। ये बच्चा बाथरूम में बैठकर गेम खेल रहा था लेकिन जल्दीबाजी के चक्कर में नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। ये मोहतरमा को सस्ते नशे के चक्कर में पता ही नहीं चलता कि दरवाजा कहाँ है। ये बंदा गांव की शादी देखने गया होता है, पंडित जी जैसे ही बोलते हैं मंगलसूत्र बांध रहे हैं